हेलो दोस्तों, आप सभी का मेरे YouTube चैनल घरेलू नुस्खे पर आपका स्वागत है। आज मैं आपको इस वीडियो में काली मिर्च खाने के फ़ायदे के बारे में बताने जा रहा हूं। दोस्तों, काली मिर्च प्रमुख भारतीय मसालों में एक है। दुनिया भर के सभी देशों में इसका प्रयोग किया जाता है। खाने को स्वाद और महक देने के अतिरिक्त काली मिर्च के कई सेहतमंद फायदे भी हैं। काली मिर्च में पाइपराइन नामक तत्व होता है जो कि कैंसर होने से बचाता है। यह पाइपराइन तत्व भोजन पचाने में मदद करता है और पेट संबंधी कई बीमारियां ठीक करने में भी कारगर है। यह पेट में पाए जाने वाला हाइड्रोक्लोरिक एसिड का स्राव तेज करता है जिससे पाचन अच्छे से हो सके। पाचन सही हो तो पेट की अधिकतर बीमारियां होती ही नहीं। काली मिर्च पेट में गैस बनने की संभावना दूर करता है। आइए जानते हैं काली मिर्च के स्वास्थ्य फायदे कौन कौन से होते हैं। सदियों से काली मिर्च का प्रयोग खांसी, जुखाम, बंद नाक, ठंडी लगने जैसी बीमारियों को सफलतापूर्वक ठीक करने में किया जाता रहा है। इसके लिए अदरक, काली मिर्च, तुलसी, शहद का काढ़ा पिए या फिर कूटकर चाय के साथ उबाल लें। सर में डैंड्रफ यानी कि रूसी की समस्या दूर करने के लिए 1 चम्मच पीसी काली मिर्च चूर्ण को दही में मिलाकर सर की त्वचा पर लगाएं। आधा घंटे लगे रहने के बाद पानी से धो दें। इसके अगले दिन बाल शैम्पू से धो दें। काली मिर्च मेटाबॉलिज्म को तेज करता है। मेटाबॉलिज्म तेज होने से अनावश्यक मोटापा और कैलोरीज नष्ट होती है। अतः अगर आप वजन घटाने के इच्छुक हैं तो काली मिर्च को अपनी डाइट में अवश्य स्थान दें। काली मिर्च जुखाम होने पर 4-5 दाने पीसकर 1 कप दूध में पकाकर सुबह शाम लेने से लाभ मिलता है। 1 चम्मच शहद में 2 से 3 बारीक कुटी हुई काली मिर्च और 1 चुटकी हल्दी पाउडर मिलाकर लेने से कफ में राहत मिलती है। इससे शरीर की थकावट दूर होती है। काली मिर्च से गले की खराश दूर होती है। काली मिर्च की चाय पीने से सर्दी, जुखाम, खांसी और वायरल इन्फेक्शन में राहत मिलती है। काली मिर्च पाचन क्रिया में सहायक होती है। काली मिर्च सभी प्रकार के संक्रमण में लाभ देती है। काली मिर्च सलाद, कटे फल या दाल या सब्जी पर बुरक कर उपयोग में लाई जाती है। इसका उपयोग घरेलू इलाज में भी किया जा सकता है। आधा चम्मच पीसी काली मिर्च थोड़े से घी के साथ मिलाकर रोजाना सुबह शाम नियमित खाने से नेत्र ज्योति बढ़ती है। 4-5 दाने काली मिर्च के साथ 15 दाने किशमिश चबाने से खांसी में लाभ होता है। शहद में पीसी काली मिर्च मिलाकर दिन में 3 बार चाटने से खांसी बंद हो जाती है। यह एक बढ़िया एंटीऑक्सीडेंट है। काली मिर्च एंटीबैक्टीरियल की तरह काम करती है। यह मैग्नीज और आयरन जैसे पोषक तत्वों का बढ़िया स्रोत है जो शरीर के सुचारू रूप से कार्य करने के लिए आवश्यक है। गैस के कारण पेट फूलने पर काली मिर्च असरदार होती है। इससे गैस दूर होती है। गठिया के रोगियों के लिए भी काली मिर्च काफ़ी फायदेमंद साबित होती है। काली मिर्च को तिल के तेल में जलने तक गर्म करें। उसके बाद ठंडा होने पर उस तेल को मांसपेशियों पर लगाएं। दर्द में आराम मिलेगा। यदि आपका ब्लड प्रेशर लो रहता है तो दिन में 2-3 बार 5 दाने काली मिर्च के साथ 21 दाने किशमिश का सेवन करें, लाभ मिलेगा। मलेरिया होने पर काली मिर्च के चूर्ण को तुलसी के रस में मिलाकर पीने से लाभ होता है। कब्ज होने पर काली मिर्च के 4-5 साबुत दाने दूध के साथ रात को लेने से कब्ज में लाभ मिलता है। पानी में तुलसी, काली मिर्च, अदरक, लौंग और इलायची के साथ उबालकर इसकी चाय बनाकर पीने से जुखाम व बुखार में लाभ होता है। जुखाम होने पर काली मिर्च मिलाकर गर्म दूध पिएं। यदि जुखाम बार बार होता है, अक्सर छींकें आती हैं तो काली मिर्च की संख्या 1 से शुरू करके रोज 1 बढ़ाते हुए 15 तक ले जाएं। फिर प्रतिदिन 1 घटाते हुए 15 से 1 पर आएं। इस तरह जुखाम 1 माह में समाप्त हो जाएगा। दोस्तों, यह था आज का हमारा वीडियो। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो उसे लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। हमारे चैनल को